बुरा लगता है। आपसे बिल्कुल आप लोगों का सपोर्ट करो, हम आपके लिए वीडियो बनाते रहेंगे गाइस, आगे बढ़ते आवाज तो आ रही है उधर से, मतलब पीछे भी व्यू घुमाता है, पीछे भी ठीक। बहुत डरावनी जगह है तो भाई, बहुत ही खतरनाक, बहुत ही डरावनी जगह है गाइस। फिर भी आगे बढ़ेंगे, आपके लिए देखेंगे क्या चीज़ें। भाई हाँ सावधान है ना। हाँ भाई। फटाफट चल, मतलब यार आवाज आ रही है उधर से, ये आवाज सुनाई दे रही है। मेरे को भी मतलब ऐसा महसूस हो के आवाज़ आ रही है। आगे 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 आगे। भाई आवाज़ तक आ रही है, किधर से? सामने से आ रही। भाई भाई क्या चीज है? सर कैमरा कब चल रहा है? आगे बढ़ते हैं। भाई भाई आगे मत जा भाई, तो कैप्चर हुई आवाज़, आवाज आ रही है। भाई आगे बढ़ते हैं। हाँ आगे आगे आगे, जो भी चीज़ होगी आज पर्दाफाश करेंगे, या फिर भाई आगे बढ़ते हैं, हम डरते नहीं आगे। भाई इस तरफ से आ रही है आवाज़, इस तरफ से आ रही है। हाँ भाई इतना आगे मत जाना भाई भाई बहुत ही खतरनाक, बहुत ही खतरनाक आवाज़ आ रही, बहुत ही खतरनाक। आगे एक बार आगे, तो मेरे को ऐसा लगा कि कोई चीज़ खड़ी थी यहाँ पर और एकदम से गायब हो गई। भाई आगे भाई आगे आगे। हाँ भाई मेरे को भी लगा था, मेरे को भी ऐसा महसूस हुआ कि कोई चीज़ खड़ी थी यहाँ पर। है यहाँ पर कुछ तो। पहले कैमरे कुछ की अब कैप्चर हुआ आवाज़। हाँ हुई ना। मेरे को वो चीज़ यहाँ पर खड़ी दिखी थी, यहाँ पर वो चीज़ खड़ी थी। गाइस पता नहीं यार क्या चीज़ें हमला करने वाली थी, मतलब भाई किस तरह क्या चीज़ थी यार, मतलब अचानक एकदम हमला करने वाली थी। कैमरा बंद कर ले, लाइट चालू है, चलते हैं।